सो गाइस, तो आप लोग देख सकते हैं ये अभी कुछ देर पहले ही एक्सीडेंट हुआ है। मेरे को अभी कुछ देर पहले ही इस गाड़ी ने ओवरटेक किया था और इतनी स्पीड में थी ये गाड़ी, एक कार को बचाने के चक्कर में इसने एक मंदिर में ठोंक दी और उस मंदिर का पुजारी जो था वो भी बच गया है, अभी फ़िलहाल में यहीं पे खड़ा होगा। और आप लोग देख सकते हैं ये बहुत ही दर्दनाक हादसा हुआ है क्योंकि ड्राइवर अभी इसी में फंसा हुआ है, इस वजह से आप लोग देख सकते हैं।